कोल्ड कफ कंजेशन बहुत ही कॉमन प्रॉब्लम है, सिर्फ बच्चों में नहीं बड़ों में भी। और इसका एक बहुत बड़ा रीजन है एयर क्वालिटी, जो कि इतनी अच्छी है जिससे हमारे लंग्स की बैंड बच जाती है और लिटरली लंग्स हमको बोलते हैं कि प्लीज हमको प्यूरिफाई करो, हमको क्लीन करो। तो उसी के लिए मैं आपको बड़ी प्यारी सी ट्रिक बता रही हूँ, बहुत प्यारा सा रेमेडी बता रही हूँ। छोटा सा जिंजर यानी अदरक का टुकड़ा लीजिए, उसमें 4 to 5 क्लोव्स ऐड कीजिए और 2 ग्लासेस वाटर में अच्छे से बॉईल कीजिए जब तक कि वो हाफ हो जाए। इस वाटर को आप खुद भी ले सकते हैं, अपने बच्चों को भी दे सकते हैं और अपने लंग्स को क्लीन कर सकते हैं। लव योरसेल्फ, स्टे न्यूट्रीफाइड।